हेलो फ्रेंड, वेलकम इन आवर यूट्यूब चैनल ड्रीम गैम्बलिंग। फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के बीच में सोमरसेट और नॉटिंघमशायर के बीच में जो होने वाला लास्ट क्वालिफायर मुकाबला है उसके लिए मैं आप लोगों के बीच में टीम लेकर के आया हूं। तो इस चीज़ को आप भी, अगर इनका अगर लास्ट क्वालिफायर है तो आप भी अपना लास्ट जीवन का मैच समझ करके खेलो, अंतिम मैच समझ करके खेलो और जीतो फ्रेंड। तो जीतने के मकसद से उतरो खेलने के लिए और खेल करके जीतो, ये आपके दिमाग में होना चाहिए। तो आज मैं आप लोगों के लिए, आप फ्रेंड्स लोगों के लिए मैं यहाँ पे एक बेहतरीन टीम लेकर के फिर से आ रहा हूँ, जो आप लोगों के लिए लाइफ में चेंजेस ला देगा ये मैच। क्योंकि ये लास्ट क्वालिफायर है और मैं कई दफ़ा वीडियो में मैंने बता रखा है कि जो भी सीरीज जो होती है वो अंत की ओर जाती है, वो काफ़ी रोमांचक मुकाबला होता चला जाता है और आपका लाइफ कभी भी बदल सकता है उस बीच में। क्योंकि उस बीच में क्या होता है, कुछ ऐसे खिलाड़ी होते हैं जो कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्मेंस कर रहे होते हैं और वो करते हैं, और उसके साथ अगर आप बेहतरीन अगर प्लेइंग 11 चुनते हो अपने ड्रीम 11 टीम के लिए तो आप बादशाह बन जाते हो। तो उसी बादशाहत को कायम रखने के लिए मैं आप लोगों के बीच में जो टीम लेकर के आ रहा हूँ, उसके लिए सबसे पहले मैं न्यूज़ की बात करूंगा। क्या न्यूज़, क्या है क्या नहीं है, ये न्यूज़ कितना हमारे लिए काम करेगा नहीं करेगा, उस चीज़ को हम देखेंगे, यहाँ पे बात करेंगे। तो सोमरसेट और नॉटिंघमशायर के बीच में जो होने वाला लास्ट मुकाबला जो होगा क्वालिफायर का, 26 अगस्त को जो होने वाला मुकाबला है, ये इन दोनों टीमों के लिए भी महत्वपूर्ण होगा और आपके लिए भी। अगर वहीं बात करेंगे सोमरसेट का, तो काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस रहा है सोमरसेट का इस पूरे सीरीज में। 10 गेम जीता है उन्होंने 14 गेम में से। अगर हम बात करेंगे नॉटिंघमशायर का, नॉटिंघमशायर ने 8 मुकाबले में जीत के साथ आ रही है, मतलब थोड़ी सी पीछे है। लेकिन अगर क्वार्टर फाइनल मुकाबला है जहां डू एंड डाई का सिचुएशन होता है, करो या मरो का मुकाबला होता है, वहां पे जो टीम जीतेगी वही शेर होगी, पीछे का सारी जीते बेकार चली जाएगी। तो वहीं पे अगर हम बात करेंगे दोनों टीमों का, और अगर कुछ पिच की भी अगर हम बात कर लेंगे, तो दोस्तों दिमाग में ये लेकर के चलना, रनों की बारिश होगी। बस बारिश ना हो, बस इस चीज को ध्यान में रखना, तो रनों की बारिश होगी। अगर वहीं बात करेंगे सोमरसेट का, तो सोमरसेट के लिए अगर कुछ इंपॉर्टेंट दोनों की टीमों के लिए अगर मैं बता दूं आपको, यहाँ पे कुछ जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं जिन्होंने अपने आप को स्टार मार्क लगवा रखा है अपने ऊपर, जो कि आपके टीम के लिए स्टार प्लेयर साबित होंगे और जिनका परफॉर्मेंस शुरू से लेकर के अब तक में जो बना रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो कोरी एंडरसन जो है यहाँ पे, जिनको कि हमने देख रखा है कि न्यूजीलैंड का कितना बड़ा ये ऑलराउंडर है, अभी फिलहाल टीम में नहीं है। तो लेकिन फिर भी इन्होंने काफी अच्छा यहाँ पे रन 460 रन बनाया है 13 इनिंग्स में, 46 के एवरेज से, 46 के एवरेज से बनाया है। इसका मतलब है कि ये खिलाड़ी कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, खास करके ग्रैंड लीग के लिए। अगर वहीं दूसरी तरफ अगर हम बात करेंगे हेल्दरथ का और पीटर ट्रेगो का, तो इन दोनों ने भी काफ़ी अच्छे रन बनाया है, 300 से ऊपर का इन दोनों ने रन बना रखा है। तो वहीं अगर हम बात करेंगे बॉलर्स की, तो ओवर्टन ने और जेम्स जोरम टेलर ने, दोनों ने मिल करके 19 और 17 विकेट निकाल रखा है टीम के लिए। तो मतलब ये निकलता है कि ये जो बॉलर्स हैं जो और जो बैट्समैन है, ये जो भी मैंने जितने बैट्समैन का नाम बताया, तो ये सब हर मैच में ये परफॉर्मेंस दे रहे हैं। तो इसका मतलब है कि इनकी कंटिन्यूटी के साथ चल रहे हैं अपने। तो ये बहुत ही बेहतरीन रहेगा हमारे लिए भी पिक करना है ऐसे खिलाड़ी को। अगर नॉटिंघमशायर की अगर हम बात करेंगे, तो इसके लिए जो खुद कप्तान डैनियल क्रिस्टियन जो हैं और टॉम मोरे जो इनके विकेट कीपर हैं, इन दोनों ने काफ़ी बेहतरीन रन बना रखा है, 400 से ऊपर इन दोनों ने रन बना रखा है। अगर बॉलर्स की बात करेंगे, तो हैरी गरने जो है वो 20 विकेट निकाल रखा है अभी तक उन्होंने 14 गेम में से, और इस सोढ़ी की बात करेंगे तो उन्होंने 18 विकेट निकाला है। मतलब सीधी मतलब बनता है यहाँ पे कि मुकाबला, अगर पिच अगर बैट्समैन के लिए रन बनेगी तो विकेट भी गिरेगी, अगर शुरू में रन बनेगी लास्ट में विकेट गिरेगी, अगर शुरू में विकेट गिर गई तो लास्ट में रन बनेगी। तो ऐसा वाइस वर्सा चलता रहता है, क्रिकेट है। बट हमें अपना प्लेइंग 11 चाहिए, हमारा जो बेस्ट 11 क्या हो सकता है उसको लेकर के हम यहाँ पे चलेंगे। तो अगर हम बात करते हैं सोमरसेट और नॉटिंघमशायर के बीच में जो होने वाला मुकाबला रहेगा, उसके लिए आपके लिए जो बेस्ट टीम क्या बनेगी, क्या प्रोबेबल 11 हो सकती है, क्या जो 100% विनिंग हम बना सकते हैं टीम, तो आइए उस चीज़ को हम यहाँ पे आप लोगों के बीच में दिखा रहे हैं, बता रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंग हमें चलना है। सबसे पहले अगर हम बात करेंगे यहाँ पे, तो विकेट कीपर बल्लेबाज की हम बात करेंगे, तो विकेट कीपर बल्लेबाज हमारे पास टॉम मुरेज होगा। स्टीव डेविस जो है वो अच्छे बल्लेबाज है, अच्छे फॉर्म में भी हैं, ऐसा नहीं अच्छे फॉर्म में नहीं है, लेकिन जो टॉम मुरेज जो है
हर मैच में तीसरे चौथे नंबर पे आकर के ये जो विकेट कीपर बल्लेबाज है काफी लंबी इनिंग्स खेल जाता है, और वो भी काफी कम बॉलों में, मतलब एवरेज जो है स्ट्राइक रेट जो है वो फाड़ के रख देता है किसी भी बॉलर्स का। तो यहाँ पे जो ये हमारा होगा फाड़ू विकेट कीपर बैट्समैन होगा दोस्तों, यहाँ पे इस चीज को नोट कर लो आप यहाँ पे। अगर हम बात करेंगे बल्लेबाजों की, बल्लेबाजों में एलेक्स हेल शानदार प्लेयर हैं, आप इनको ग्रैंड लीग में लेकर के चलना जरूर, लेकिन मैं यहाँ पे मिस कर रहा हूँ इन्हें। मैं यहाँ पे हजरत को लेकर के चल रहा। दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो कोरी एंडरसन होंगे हमारे पास, जो कि काफी बेहतरीन फॉर्म में है। अगर तीसरे बल्लेबाज की हम बात करें तो पीटर ट्रेगो होंगे हमारे पास, और अगर चौथे बल्लेबाज की हम बात करें तो जैक लिवी। फ्रेंड, मैंने कई सारे वीडियो में आप लोगों को ये चीज बताया है कि एक प्लेयर्स जो होते हैं ना, अगर आप स्मॉल लीग के लिए चल रहे हो या ग्रैंड लीग के लिए, अगर एक प्लेयर ऐसा, जैसे कि यहाँ पे मैंने लेवी को लिया है, लेवी काफी नीचे आते हैं बल्लेबाजी करने, लेकिन ये जो एक प्लेयर मैंने इसलिए लिया है ना, ये आपको डिफरेंस पैदा करेगा आपके पॉइंट टेबल का। जो भी बाकी जो आपके कॉम्पिटिटर होंगे उनकी फाड़ने के लिए मैं ये रखता हूँ, ताकि जो हमारे फ्रेंड्स हैं, जो हमारे वीडियो को लाइक कर रहे हैं, जो हमारे इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, वो उनकी माँ की आंख लगा के रखेंगे, तभी जा करके आप जीतोगे। एक या दो ऐसे प्लेयर्स मैं हमेशा इसलिए डालता ताकि आपकी जो विनिंग है वो स्ट्रांग बने, विनिंग पॉइंट। अगर हम बात वही करेंगे, अगर हम देखते हैं तो ऑलराउंडर्स की, तो समित पटेल, डैनियल क्रिस्टियन, और जो हमारे पास जो लेविस ग्रेगरी हैं, जो हमारे पास जो तीसरे ऑलराउंडर होंगे, लेविस होंगे, डेनियल क्रिस्टियन होंगे, और समित पटेल को मैंने यहाँ पे लिया है। समित पटेल दोस्तों फिलहाल इधर के कुछ मैचों में देखा जाए तो उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन बीच के अगर मैचों में देखोगे आप तो काफी बेहतरीन, और शुरू के मैच में इन्होंने परफॉर्मेंस दिखा रखा है। तो ये जो अब लास्ट का मुकाबला चल रहा है, तो इसमें करो या मरो की स्थिति में ये खिलाड़ी कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ पे तीन ऑलराउंडर्स को मैंने इन तीनों पे ज्यादा भरोसा जताया है, और उम्मीद करेंगे कि हमें जीत दिलाएगा ये खिलाड़ी, अपनी टीम के साथ साथ हमें भी जीत दिलाएगा। अगर हम बात करते हैं अगर बॉलर्स की, तो मैं यहाँ पे सोडी को छोड़ करके हैरी गन्ने को मैं लेकर के चल रहा। और अगर दूसरे बॉलर्स की हम बात करेंगे तो हमारे पास जोरेम टेलर होंगे, और अगर तीसरे बॉलर की अगर हम बात करेंगे तो हमारे पास ओवरटन होंगे। तो ये जो तीन बॉलर हैं अभी फिलहाल पूरे सीरीज की अगर हम बात करेंगे तो पूरे सीरीज में इन लोगों ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा रखा है, तो उस बेस पे यहाँ पे लेकर के चल रहे हैं, और काफी बेहतरीन टीम देखो आप यहाँ पे तैयार किया गया है। लेकिन सबसे जो बड़ी बात अब आती है वो कैप्टन वाइस कैप्टन की आती है। तो यहाँ पे कैप्टन एंड वाइस कैप्टन में यहाँ पे कोरी एंडरसन को कैप्टन और टॉम मुरेस को वाइस कैप्टन लेकर के चल रहा है। कोरी एंडरसन को मैं इसलिए ले रहा हूँ दोस्तों, पूरे सीरीज में काफी अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस दिया है, और इस सीरीज में बॉलिंग ये नहीं उतने कर रहे हैं, नहीं किया है इन्होंने ज्यादातर, तो बैटिंग कर रहे हैं। लेकिन ऐसे मुकाबलों में ये जो खिलाड़ी होता है ना, ऐसा खिलाड़ी अगर बैट से ना चला, अगर 20-25-30 रन भी बनाया, अगर बॉल से आकर के एक दो विकेट निकाल लिया, तो कैप्टन है, पॉइंट्स डबल हो जाएगा। तो इस चीज को देखते हुए ये हमारे फेवर में आता है ये चीजें। और उसके बाद जो टॉम मुरेस जो विकेट कीपर बल्लेबाज, जो मैं बार बार बता रहा हूँ, हर मैच में ये खिलाड़ी 30-40 रन बना रहा है, तो ये काफी बेहतरीन होगा हमारे लिए। और खास करके लिए जो जो हमारे जो फ्रेंड्स हैं, अगर वो हु विल विन का जो न्यूज़ जिनको चाहिए होता है, वो बिल्कुल इस टाइम में पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हैं। सारा कुछ मिलेगा आपको टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, हर जगह आपको मैं मिलूंगा और हर चीज़ का न्यूज़ दूंगा। तो इस चीज़ को देखते हुए मैंने यहाँ पे ये टीम बनाया, खास करके स्मॉल लीग के लिए। आप देख सकते हो बेस्ट टीम है, बेस्ट इन द वर्ल्ड बोल लो, ये टीम जो होगा आपके लिए बहुत ही परफेक्ट टीम मैंने बनाया है। तो परफेक्ट के साथ अब परफेक्शन भी होना चाहिए, तो उस चीज़ को देखते हुए स्मॉल लीग के लिए बेस्ट टीम है, खेलो और जीतोगे। अगर आप बात करेंगे हम ग्रैंड लीग के लिए, ग्रैंड लीग के लिए मैं यहाँ पे कुछ ट्रिक टेक्निक और टिप्स देता हूँ, जिससे क्या होगा, आप अपने 6 टीम को आप इस तरीके से बनाओगे कि इसमें से जितने खिलाड़ी हैं मैक्सिमम यही खिलाड़ी होने चाहिए, एक आधा खिलाड़ी का चेंजिंग होना चाहिए। मतलब है कि 9 खिलाड़ी बिल्कुल सेम होना चाहिए, एक आधा प्लेयर्स का बस आप चेंजेस करोगे। जैसे मैंने वहाँ पे एलेक्स सेल्स को छोड़ा था, एक आध ऑलराउंडर है उनको आप लेकर के चल सकते हो, किसी में एक विकेट कीपर चेंज कर सकते हो। लेकिन जहां तक अगर बात आती है कैप्टन वाइस कैप्टन की, तो सबसे बड़ा पॉइंट यही होता है कि आपका कैप्टन वाइस कैप्टन क्या है, तभी आप जाकर के ग्रैंड लीग जीतोगे। तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए मैं यहाँ पे आप लोगों को कुछ बता देता हूँ कि कौन कौन से कैप्टन होंगे हमारे, कौन वाइस कैप्टन होंगे, उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे चलना है। जैसे अगर हम बात करते हैं ग्रैंड लीग के लिए, तो आप मुड़े को एज अ कैप्टन लेना, एंडरसन को कैप्टन लेना, आप यहाँ पे आप ट्रेगो को लेना कैप्टन, डेनियल क्रिस्टियन को लेना कैप्टन, आप
ठीक है। यहाँ पे ये जो खिलाड़ी है, उसके बाद आपके पास एलेक्स हेल्स थे उधर, उनको आप कैप्टन बना सकते हो। अगर वाइस कैप्टन की बात करेंगे तो वाइस कैप्टन के लिए आप एंडरसन हो गए, मूडे हो गए, पेट्रोगो हो गए, आपको ट्रेगो हो गए, ये हो गए, डेनियल क्रिस्टियन हुए, समित पटेल भी इवन आप वाइस कैप्टन के लिए जा सकते हो, उनको एज अ वाइस कैप्टन लेकर के। तो आप इन खिलाड़ियों के साथ जा सकते हो और बिल्कुल ही जीतोगे। तो इनके साथ टीम बनाना, कॉम्बिनेशन अच्छा रखना, और हर टीम में, एक दो टीम में अगर किसी को कैप्टन बना रहे हो तो अगले टीम में उसे वाइस कैप्टन भी रखना, किसी दो तीन टीम में सेम कैप्टन भी आप रख सकते हो। तो इसके अकॉर्डिंग टीम बनाना तो खेलना। तो दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से मैं आप लोगों के बीच में देख रहा हूँ आप लोगों का प्यार काफ़ी अच्छा बन रहा है, इसलिए काफ़ी सारे मेहनत मैं भी कर रहा हूँ आप लोगों के लिए, न्यूज़ निकाल करके टीम बना रहा हूँ। तो इस टीम के साथ खेलिए, जीतिए, इसी तरीके से प्यार बनाए रखिए, लाइक करते रहिए वीडियो को, आप लोग सब्सक्राइब करते रहिए जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। जितना ज़्यादा सब्सक्राइब करोगे उतनी जल्दी और ज़्यादा न्यूज़ेस पहुंचेंगे आप लोगों के पास। तो प्लीज़ इन चीज़ को ध्यान रखते रहिए, और आगे मैं कुछ दिनों में आप लोगों के बीच में और भी कुछ अलग चीज़ें लाने की मैं कोशिश कर रहा हूँ, और बिल्कुल आएगा आप लोगों के बीच में। तो इस तरीके से प्यार बनाए रखिए और हमारा प्यार आप देखते रहिए। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। इस तरीके से देखते रहिए, वॉच करते रहिए, प्यार बनाए रखिए। लाइक सब्सक्राइब जरूर करो यार, प्लीज़ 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 लाइक सब्सक्राइब जरूर करो। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। थैंक यू फ्रेंड।